बिहार के नवादा में उत्पाद विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए प्रतिबंधित कोडेन सिरप की करोड़ों रुपए की खेप पकड़ी है। बिहार झारखंड सीमा की जांच चौकी पर 2 ट्रकों से 220 कार्टून सिरप बरामद किए गए। दोनों ट्रकों के ड्राइवरों को गिरफ्तार किया गया है। पूछताछ में खेप को कोलकाता से पटना सप्लाई करने की बात सामने आई है। जी न्यूज पर आप ये एक्सक्लूसिव तस्वीर देख रहे हैं। प्रयागराज में आज से शुरू हुआ माघ मेला। संगम तट पर श्रद्धालुओं ने लगाई आस्था की डुबकी। 15 फरवरी तक चलने वाले माघ मेले में करीब 15 करोड़ श्रद्धालुओं के पहुंचने की उम्मीद। माघ मेले को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने की हाई लेवल समीक्षा बैठक। मेला क्षेत्र में श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा के विशेष इंतजाम। 10,000 से ज्यादा पुलिसकर्मियों की तैनाती। संभल में सरकारी जमीन पर बनी मदीना मस्जिद पर हो सकता है बुलडोजर एक्शन। भारी संख्या में तैनात रहेगा पुलिस बल। प्रशासन ने हाजी शमीम पर लगाया 8,78,000 रुपए का जुर्माना। वाराणसी की दाल मंडी में अतिक्रमण हटाने के लिए प्रशासन की ओर से दिया गया अल्टीमेटम हुआ खत्म। अब कभी भी हो सकती है बुलडोजर कार्रवाई। इंदौर के जहरीले पानी मामले में मोहन सरकार का ताबड़तोड़ एक्शन। एडिशनल कमिश्नर और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सस्पेंड। अब तक 15 लोगों की मौत। केंद्र सरकार ने एक्स को लिखी चिट्ठी। ग्रॉक से अश्लील कंटेंट हटाने का निर्देश। साथ ही एआई के दुरुपयोग को लेकर भी बात। दिल्ली के रोहिणी में एक बिजनेसमैन के घर के बाहर हुई फायरिंग। वारदात में 3 लोग शामिल। वसूली और फायरिंग का मामला दर्ज। जांच में जुटी पुलिस। अलीगढ़ के टप्पल इलाके में यमुना एक्सप्रेसवे पर चलती कार में भीषण आग। बच्चों समेत झुलसे दंपति। दिल्ली से मथुरा जा रहा था परिवार। पंजाब के जीरकपुर में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। गोदाम से भारी मात्रा में बरामद किया नकली इंजन ऑयल, गियर ऑयल और नकली ग्रीस भी ट्राई सिटी में सप्लाई हो रहे थे ये नकली प्रोडक्ट्स। पहाड़ों पर लगातार हो रही बर्फबारी। मैदानी इलाकों में कड़ाके की ठंड। उत्तर भारत में शीत लहर का प्रकोप।